कई एहसासों में से एक ये एहसास, एक खूबसूरत और पवित्र एहसास, जिस एहसास की कोई सीमा ना हो। हर एहसासों में सबसे खूबसूरत एहसास, जो कठोरता को भी शीतलता प्रदान कर दे, जिसे हर कोई जीवन में एक बार जरूर महसूस करना चाहे, और जिसे ये महसूस हो जाए वो बस मंत्र मुग्ध हो जाए, और पाने के बाद कोई इसे ना खोना चाहे। जब संयोग दो आत्माओं का आपस में हो जाए, ऐसे जुड़े दोनों कि एक ही कहलाए, जब दर्द में कोई कितना भी हो पर चेहरे से मुस्कान ना जाए, दूरी जब रास ना आए पर साथ भी ना छोड़ा जाए, हवा में घुलकर कहीं ये प्रेम चित प्रसन्न कर जाए, एक आशा दे हर समय निराशा से दूर ले जाए, इस सकारात्मक ऊर्जा में नकारात्मक कोई कैसे हो जाए, इसका स्पर्श जैसे आंखों को हवा कोई चूम कर जाए, रोम रोम जब नाच उठे धूल भी इसमें भाए, सूरज की रोशनी चुभे नहीं चांदनी की चमक जैसे हाय, वर्षा में बस भीग जाना ही ये हृदय हर दम चाहे, हर हार लगे जीत सी और प्रीत बढ़ जाए, जब एक दूसरे के विचारों में समानता और बढ़ जाए, इस दुनिया से दूर दूर तक नफरत को मिटाए, आकर्षण से बढ़कर ख्यालों में जब कोई समाए, फिर मिलने की हो ख्वाहिश और जीना हम और भी चाहे, फिर लगे कि बात और मुलाकात और भी हो, फिर मिलकर इजहार भी हो जाए, फिर एक संग रहने को ही सदा ये दिल चाहे, फिर क्या, यही तो प्रेम कहलाए। लेकिन पावन रिश्तों की पवित्रता को बढ़ावा देता ये एहसास, स्वयं पर लांछन का बोझ ढोता ये एहसास, पवित्रता और अपवित्रता की ओर बढ़ता ये एहसास, समाज में सबसे अधिक ठुकराया जाने वाला ये एहसास, अपना अर्थ अनर्थ होते देखता ये एहसास, असीमित होते हुए भी सीमाओं में बंधता ये एहसास, अच्छाई से बुराई की ओर बढ़ता ये एहसास, इस दुनिया से लुप्त होता ये एहसास, असल में ये एहसास वो एहसास नहीं, पवित्र प्रेम की पवित्रता को नष्ट करता एहसास, ये तो प्रेम नहीं हवस हुई ना, प्रेम का अर्थ अनर्थ करके इसे कोई और नाम ना दो, ये प्रेम है इसे प्रेम ही रहने दो, ये प्रेम है इसे प्रेम ही रहने दो।